उठो मेरे राजाओं, आज भी सूरज निकला है। देखो कितनी सुंदर सुबह है। माँ यहाँ है। माँ कहीं नहीं गई। तुम्हें कुछ नहीं होगा। माँ है ना। उसी पेड़ की एक टूटी फूटी डाल पर अकेला रहता था कालू कौआ। कालू का कोई परिवार नहीं था। माँ बचपन में छोड़ गई थी। बाप का कभी पता नहीं था। वो अकेला पला, अकेला बड़ा हुआ और अकेलेपन ने उसे करवा बना दिया था। सो जा मेरे लाल, सो जा, माँ की गोदी में छाँव में सो जा। आंखें बंद कर सपने ले जा, दुनिया की फिक्र नहीं, माँ है यहाँ। किसने सुनाई होगी मुझे लोरी? किसने सहलाया होगा मुझे रात को? शायद किसी ने नहीं। एक दिन सुबह रानो दाना लाने गई। लौटते वक्त उसकी चोंच में इतने दाने थे कि वो ठीक से उड़ नहीं पा रही थी। डाल पर उतरते वक्त वो लड़खड़ाई और सारे दाने नीचे गिर गए। ओह नहीं, इतनी मेहनत से लाई थी और अब अंडे भी अकेले हैं। ऊपर जाऊं भी तो कैसे। तभी कालू की नजर पड़ी। उसने एक पल सोचा, फिर बिना कुछ कहे नीचे उड़ा, दाने इकट्ठे किए और रानो के घोंसले के पास रख दिए। तुम कालू, तुमने ये किया? दाने पड़े थे, मैंने रख दिए। कोई बड़ी बात नहीं। शुक्रिया कालू। शुक्रिया मत करो, मुझे पसंद नहीं। उस दिन के बाद से कालू बहाने बहाने से रानो के घोंसले के पास आने लगा। कभी हवा तेज होती तो अंडों को ठंड से बचाता, कभी रानो थकी हो तो दाना लाता, कभी बस पास बैठ जाता चुपचाप। कालू, तुम्हारा परिवार कहाँ है? नहीं है। माँ बचपन में चली गई। बाप का पता नहीं था कभी। अकेला पला, अकेले ही रहा। कालू, अकेलापन कभी दोस्त नहीं होता। वो बस इतना लंबे समय तक रहता है कि हम उसे दोस्त समझ लेते हैं। मेरे पति भी नहीं हैं, तूफान में खो गए। पर मैं अकेली नहीं हूँ, क्योंकि मेरे 3 बच्चे आने वाले हैं और जब वो आएंगे तो मैं उनके लिए माँ भी होंगी, बाप भी। तुम बहुत हिम्मत वाली हो रानो। धीरे धीरे कालू उस घोंसले का हिस्सा बनता गया। रानो ने एक दिन कह दिया, कालू, तुम्हारी वो टूटी डाल पर क्यों रहते हो? यहाँ इस डाल के दूसरे हिस्से पर जगह है, रहो यहीं पास में। रानो, अगर मैं पास रहूंगा तो लोग बातें करेंगे। लोग हमेशा बातें करते हैं, पर जब रात को ठंड लगती है तो लोग नहीं आते। जो पास होता है वही आता है, रहो यहाँ। एक रात रानो जाग गई। उसने देखा कालू अपनी डाल पर बैठा है, पर सो नहीं रहा, बस अंधेरे को देख रहा था।